Hi everyone, welcome to channel Simple Concepts. I'm Rashmita and this is another lecture in our new playlist which is law optional. Alright, so I'll be teaching all of the topics that are important from the perspective of law optional as your subject. Like if you choose law as your optional, then this particular playlist is very useful to you. So in this particular video we are going to talk about no fault liability. So no fault liability हमारे पास दो तरीके की होती है, एक होता है strict liability और एक होता है absolute liability. So इसमें हम सिर्फ strict liability के बारे में बात करेंगे and we will try to understand कि what is the meaning of no fault liability. So before coming to the lecture, here is this price hike alert. So soon an academy is going to hike its prices. So you can enroll for an academy right now by using our code SIMPLEYT in order to get an extra 10% discount. Also, you can actually attempt this All India Free Mock Test for Civil Services Aspirants. So this is usually on 10th and 25th of every month. So now next exam will be on 25th of October. So you can enroll for it by clicking on the link that is mentioned in the description box. Also, here are these three batches. First is Mission UPSC CSE 2021 GS Batch 4. Second is Lakshya UPSC CSE 2021. And the third one is Expedition UPSC CSE 2021. So, pehla wala unke liye hai jo bilingual se padhna chahte hai, like Hindi and English, both languages. This one is for people who are preparing from Hindi medium. And the Expedition UPSC CSE 2021 is the batch for the people who has opted for English medium as their preference. So all of these three batches are going to start from 5th of October 2020. They are all full 1 year batch course. You will get your entire syllabus covered under these batches with top educators. Prelims and mains test series with analysis will be given to you. All of the PDF study material will be given to you. All the dedicated doubt clearing sessions you will get, and also you will get interview preparations. So here are all the benefits that you will be getting once you subscribe for Unacademy. So you can learn live from the comfort of your home. You can get unlimited access to all courses. You get top educators of India on one platform. You get exhaustive coverage of your syllabus. You get regular doubt clearing sessions. You get live test series. You get study material in PDF format. You get answer writing sessions, also mentorship and guidance. So it's like a one-stop solution for your complete UPSC CSE preparation. You get structured batches with top educators. You get batches in Hindi, English and bilingual. You get late night as well as 2 years batches. You get 100% syllabus coverage. You get vast range of optionals. You get prelims test series with evaluation, mains test series with evaluation, dedicated doubt clearing classes. You get daily current affairs practice, essay and answer writing practice. You get performance analysis, sectional quizzes and also interview preparation. So you can use our code SIMPLEYT in order to get an extra 10% discount. So suppose you subscribe for 24 months, then you have to pay rupees 64,000. But if you apply our code here, then you will only have to pay rupees 57,600. So if you have any trouble applying our code, then you can contact us on a number which I'll be providing in the subsequent PPT. Also, you can attempt this quiz daily. It's a T20 daily current affairs test series. So this helps you to update your current affair knowledge on a daily basis. So this usually helps at 7:30 PM daily. There are 20 questions and it's for 20 minutes and it's of 40 marks and you get test analysis by the end of every test. So you can attempt it daily because you won't be charged anything for it. Also, you can join any of the Unacademy's YouTube channel or you can follow them on Telegram. The name of these channels are Unacademy Articulate, Unacademy UPSC Current Affairs, Unacademy Lakshya UPSC CSE, Unacademy Expedition UPSC CSE, or you can also follow them on Facebook if you use Facebook. You can also join our Telegram group which is Simple Concepts UPSC. So the link to this group I have mentioned in the description box. But if you do not get that link, then you can just open your Telegram app and type Simple Concepts UPSC and you will get the group. Also, you can contact or WhatsApp us on this number 9689638048 if you have any trouble regarding how to apply our code, or you know what are the benefits of applying our code, or if you have any other doubt regarding which batch to join on Unacademy, or any kind of confusion regarding your UPSC preparation,
then you can contact us on this number. So with this, let us get started with the lesson. So first of all, we will try to understand what is no fault liability. So जैसे कि नाम से ही पता चलता है no fault कि कोई गलती नहीं है तब भी liability exist कर रही है. Alright? So this means generally आपकी liability कब exist करती है, या तो आपने कुछ गलत किया है तब आपको compensation pay करना पड़ता है, right? But इसमें हम बात करेंगे कि आपने अपनी तरफ से कुछ गलत नहीं किया है तब भी there is a liability upon you that you have to pay the compensation. So when one has not done anything wrong on his part or there is no fault of the party but is held as liable for such act. So when there is a wrong on his part, I'm sorry, when there is not any wrong on the part of the party, all right? When there is no fault, party ka koi fault nahi hai, usne apni taraf se koi galti nahi ki hai. Like hum kuch kar rahe hain, we are doing something, like we are going on a road, all right? And then we are taking all of the precautions. We are following the red light. We are following all the traffic rules. Still, we met with an accident. All right? कि कोई हमारे सामने आ गया और वो उसको injury हो गई. Then also we have to pay compensation. Although हमारी कोई गलती नहीं थी, we were at no fault because we were following all the rules. We were taking all of the precautions. Still, we were held liable. क्यों? क्योंकि हमारी गाड़ी से उसका accident हुआ था. Alright, so this is an example of no fault liability. So इसमें यही बताया गया है कि जब एक इंसान का कोई intention नहीं होता, उसके part पे कुछ गलत नहीं होता, तब भी उसको liable माना जाता है for an act which he has done. So as I've already told you, no fault liability is of two kinds. One is strict liability, second is absolute liability. So इस lecture में हम focus करेंगे strict liability के ऊपर, and then absolute liability के लिए I'll make another lecture. So what is strict liability? So strict liability makes the defendant liable for accidental harms caused without any intention and negligence on his part. तो strict liability में क्या होता है कि defendant है, like एक person है, उसने कुछ intentionally कुछ गलत नहीं किया, ठीक है, वो negligent भी नहीं था, उसने कुछ भी like for taken granted नहीं लिया. और जैसे मैंने अभी आपको एक accident का जो example दिया था, ठीक है, उसमें उसका ना इंटेंशन था एक्सीडेंट करने का, किसी को इंजर करने का, ना ही वो नेग्लिजेंट था बिकॉज ही वॉज फॉलोइंग ऑल द रूल्स, बट स्टिल बिकॉज उससे एक एक्सीडेंट हो गया, देन ही वॉज एक्चुअली हेल्ड लायबल फॉर इट. उसको, जिस आदमी का एक्सीडेंट उसकी गाड़ी से हुआ है, उसको कंपेंसेशन देना पड़ेगा बिकॉज इट इज़ हिज स्ट्रिक्ट लायबिलिटी. तो ऐसे केसेस हमारे स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के अंडर फॉल करते हैं. सो इस चीज़ के पीछे प्रिंसिपल क्या है, किस बेसिस के ऊपर ये लाइबिलिटी बनाई गई है? द अंडरटेकर्स ऑफ हजार्डरस और डेंजरस एक्टिविटीज हैव टू कंपनसेट फॉर द डैमेज कॉस्ट इन रिस्पेक्टिव ऑफ एनी केयरलेसनेस ऑन देयर पार्ट. सो ये लाइबिलिटी हमारी लाइक स्टैंड करती है इस प्रिंसिपल पे कि कोई भी इंसान जो कोई हजार्डरस एक्टिविटी कर रहा है या कोई भी डेंजरस एक्टिविटी कर रहा है, तो ये उसकी जिम्मेदारी बनती है कि अगर कल को उस एक्ट की वजह से कोई भी डैमेज होता है, चाहे उसने अपने प्रिकॉशंस लिए या नहीं लिए या उसके पार्ट पे कोई केयरलेसनेस नहीं थी, तब भी अगर कुछ भी मिसहैप होता है, देन ही विल हैव टू कंपनसेट फॉर इट. ऑल राइट, जैसे कि जब आप गाड़ी चला रहे हो, यू नो इट इज़ अ डेंजरस एक्टिविटी. ऑल राइट, कि आपकी गाड़ी चलाने से किसी का एक्सीडेंट हो सकता है, ऑल्दो आप सब रूल्स फॉलो करो, बट स्टिल यू नो दैट इफ़ यू आर गोइंग ऑन अ रोड, यू आर टेकिंग अंडरटेकिंग अ डेंजरस एक्टिविटी. सो अगर कल को कोई भी मिसहैप होता है, कोई भी डैमेज किसी को कॉज होता है आपकी ड्राइविंग की वजह से, देन यू हैव टू पे फॉर इट. कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपने सारे ट्रैफिक रूल्स फॉलो किए, आपने पूरा केयर रखा, आपके पार्ट पे कोई नेग्लिजेंस नहीं था, बट स्टिल यू हैव टू पे इफ एनीथिंग हैपेंस फ्रॉम योर व्हीकल. सो डिफेंडेंट वुड बी लायबल इवन इफ ही कुड नॉट बाय रीजनेबल केयर हैव अवॉइडेड द डैमेज. ऑल राइट, सो डिफेंडेंट को तब भी इस लाइबिलिटी के अंडर जो है लाइबल माना जाएगा अगर वो रीजनेबल केयर लेता, अगर ये मान लिया जाए कि उसने सारा रीजनेबल केयर लिया और तब भी वो जो डैमेज है उसको अवॉइड कर सकता था, तब भी इसके अंडर उसको लाइबल माना जाएगा. लाइक फॉर एग्जाम्पल कि आपने कुछ भी रीजनेबल केयर ली, ऑल राइट, कि आपने एक फैक्ट्री खोली है, आपने सारे उसमें इक्विपमेंट्स रखे हैं, पूरी सिक्योरिटी का बंदोबस्त है, उसमें फायर एक्सटिंग्विशर है, सब कुछ है, ओके,
बट कल को कुछ भी मिसहैप हुआ, सो यू कैन नॉट से कि मैंने तो सारे इक्विपमेंट्स रखे थे वहाँ पे, मैंने लाइक यू नो डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी से भी पास कराया था, सब कुछ किया था मैंने. नो, अगर आप सारे के सारे लाइक यू नो रीजनेबल केयर लिए होते और उसके बाद भी अगर वो डैमेज अवॉइड हो सकता था, तब भी आपको लायबल माना जाएगा. सो दिस रूल वॉज लेड डाउन इन द केस ऑफ राइलेंस वर्सेस फ्लेचर. सो राइलेंस वर्सेस फ्लेचर इज अ इंग्लिश केस, ऑलराइट. सो ये जो पर्टिकुलर लायबिलिटी है, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी, दिस वॉज नॉट डेवलप्ड इन इंडिया, दिस वॉज अडॉप्टेड फ्रॉम इंग्लिश कॉमन लॉ. Alright, so this was developed in England. So there are certain exceptions to it. Also, strict liability के कुछ exceptions हैं और absolute liability का कोई exception नहीं है. यही दोनों के बीच में difference create करता है. So we will study about के इस particular liability के क्या क्या exceptions हैं. First of all, we will understand what is this Rylance versus Fletcher case, कि इसमें क्या हुआ था और कैसे इसमें ये पर्टिकुलर जो थ्योरी है स्ट्रिक्ट लायबिलिटी की, ये निकल के आई. सो द डिफेंडेंट राइलेंस गॉट अ रिजर्व वॉयर कंस्ट्रक्टेड थ्रू इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर्स ओवर हिज लैंड फॉर प्रोवाइडिंग वाटर टू हिज मिल. तो एक जो डिफेंडेंट थे राइलेंस, उन्होंने एक रिजर्व वॉयर बनवाया ताकि वो अपने मिल्स तक पानी पहुँचा पाए. वेन द रिजर्व वॉयर वॉज फिल्ड, वाटर फ्लो डाउन द प्लेंटिव्स नेबरिंग कोल माइन. अब उसी के साइड में जहाँ पे रिजर्वॉयर बनाया गया था, उसी के पास में कोल माइंस थी. किसकी? प्लेंटिफ की, फ्लेचर की. तो जब भी उस रिजर्वॉयर में ज़्यादा पानी भर जाता था, तो वो पानी जो है उन माइंस में चला जाता था ओवरफ्लो होके. देर वॉज सम नेग्लिजेंस ऑन पार्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्टर्स इन नॉट प्रॉपरली सीलिंग डिसयूज माइन शाफ्ट्स विच दे हैड कम अक्रॉस ड्यूरिंग द कंस्ट्रक्शन ऑफ रिजर्वॉयर, एंड इट वॉज थ्रू तो शाफ्ट दैट द प्लेंटिफ दैट द वॉटर फ्लड द प्लेंटिफ्स माइन. सो जब ये रिजर्वॉयर बना रहे थे, तो जो वर्कर्स थे, दे कम अक्रॉस सर्टेन माइंस, ऑल राइट. तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने थोड़ा सा नेग्लिजेंट हो गए वो, और उन्होंने उन माइंस को ब्लॉक नहीं किया, उन्होंने वो शाफ्ट को खुला छोड़ दिया और तब भी वहाँ रिजर्वॉयर बना दिया. तो जब उसमें पानी भर गया, तो उन शाफ्ट के जरिए जो है, जो वो प्लेंटिफ के कोल माइंस थे, वहाँ तक पानी पहुँच गया और उनसे उन माइंस में फ्लड आ गया. Since the engineers were independent contractors, the defendant could not be made vicariously liable for the negligence. जो engineers उन्होंने hire किए थे, they were independent contractors. So इसलिए defendant को जो है वो vicarious liability के under जो है liable नहीं माना गया. Even though defendant had not been negligent, he was held liable. But किस चीज़ के under उसको liable माना गया? स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी के अंडर. वाइकेरियस लाइबिलिटी को हटा दिया गया क्योंकि जो इंजीनियर्स थे, दे वर इंडिपेंडेंट इंजीनियर्स, ऑलराइट. सो इवन दो डिफेंडेंट हैड नॉट बीन नेग्लिजेंट, ही वॉज हेल्ड लाइबल. तो जो डिफेंडेंट थे वो खुद तो नेग्लिजिबल नहीं थे ना, इंजीनियर्स नेग्लिजिबल थे, तब भी डिफेंडेंट को इसमें लाइबल माना गया. उसको माना गया कि आप दोषी हो और आपको कंपनसेशन पे करना पड़ेगा. ऐसा क्यों हुआ? कोर्ट ने क्या ऑब्जर्व किया इस पर्टिकुलर केस में? द बेसिस ऑफ लायबिलिटी वॉज लेड डाउन इन दीज वर्ड्स, ऑलराइट. द रूल ऑफ लॉ इज दैट द पर्सन हु फॉर हिज ओन पर्पस ब्रिंग्स ऑन हिज लैंड एंड कलेक्ट एंड कीप्स देयर एनीथिंग लाइकली टू डू मिसचीफ इफ इट एस्केप्स मस्ट कीप इट एट हिज रिस्क, ऑलराइट. सो इसमें ये बोला गया कि रूल ऑफ लॉ ये कहता है कि एक पर्सन जो कि अपने फायदे के लिए अपने लैंड पे कोई ऐसी चीज़ को कलेक्ट करता है, या अपने लैंड पे कोई ऐसी डेंजरस चीज़ को रखता है जो कि अगर उस लैंड से एस्केप हो जाए या बाहर चली जाए, तो उसकी वजह से दूसरों को काफ़ी नुकसान हो सकता है, तो वो आदमी उस चीज़ को अपने लैंड पे अपने रिस्क पे रखेगा. एंड इफ ही डज नॉट डू सो इज प्राइमा फेसाई आंसरेबल फॉर ऑल द डैमेजेस विच इज their natural consequences of its escape. और अगर वो अपने रिस्क पे उस चीज़ को, उस डेंजरस चीज़ को अपने लैंड पे रख रहा है, एंड इफ इन केस इट एस्केप्स दैट लैंड, ठीक है, और वो किसी को कोई डैमेज कर देती है जो कि वो नेचुरली कर सकती है, जैसे कि पानी के एस्केप होने से, ज़्यादा पानी भर जाने से क्या क्या लाइक आप अंदाज़ा लगा सकते हो क्या होगा? फ्लड आएगा, ऑल राइट. सो अगर उस पानी के वहाँ से निकल जाने से फ्लड आता है, तो इट इज़ अ लाइक यू नो नेचुरल कॉन्सिक्वेंस ऑफ दैट वाटर. सो दैट मीन्स उस फ्लड के लिए उस डिफेंडेंट को या उस पर्टिकुलर पर्सन को जिसने वो पानी अपने लैंड पे इकट्ठा करके रखा था, उसको लायबल माना जाएगा.
तो इसमें यही बोला गया इसका लाइक यू नो इफ यू टेक अ समरी ऑफ दिस पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशन देन इट इज़ के अगर कोई भी पर्सन कोई डेंजरस चीज़ अपने लैंड पे रखता है और कल को अगर वो एस्केप कर गई तो उससे जो भी नेचुरल कॉन्सिक्वेंसेस होंगे या उससे जो भी हार्म हो सकता है तो उसकी वजह से उस आदमी को लायबल माना जाएगा और उस चीज़ की वजह से जितने भी डैमेज किसी को हुआ है वो आदमी उसका कंपेंसेशन पे करेगा. द लायबिलिटी अराइजेस नॉट बिकॉज देर वॉज एनी फॉल्ट और नेग्लिजेंस ऑन द पार्ट ऑफ द पर्सन. इट डज नॉट मैटर हाउ एवर केयरफुल ही मे हैव बीन एंड वॉट एवर प्रिकॉशंस ही मे हैव टेकन टू प्रिवेंट द डैमेज बट बिकॉज ही केप्ट सम डेंजरस थिंग ऑन हिज लैंड एंड द सेम हैज एस्केप फ्रॉम देयर एंड कॉज डैमेज. सो इस लायबिलिटी के अंडर किसी इंसान को इसीलिए नहीं लायबल माना जाता है कि वो नेग्लिजेंट था. नहीं, इवन इफ आपने बहुत केयर करी उस चीज़ की, आपको लायबल इसलिए माना जाता है स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के अंडर बिकॉज आपने एक डेंजरस चीज़ को अपने लैंड पे रखा पता होते हुए भी कि कल को वो एस्केप कर गई तो दूसरों को नुकसान पहुंचा सकती है. तो अगर वो कल को एस्केप कर गई तो आप ही को ही पकड़ा जाएगा उस चीज़ के डैमेज के लिए और आप ही उस चीज़ का कंपेंसेशन पे करोगे. आई होप दिस इज अंडरस्टूड. सो देर आर लाइक थ्री कंडीशंस दैट आर नेसेसरी टू अप्लाई द रूल ऑफ राइलेंस केस. ऑलराइट, तो आप किसी भी केस में स्ट्रिक्ट लायबिलिटी कब कब अप्लाई कर सकते हो, ये तीन कंडीशन होने के बाद ही आप लाइक यू नो ये राइलेंस केस का जो रूल है स्ट्रिक्ट लायबिलिटी इसको किसी चीज़ पे अप्लाई कर सकते हो. सो फर्स्ट ऑफ ऑल देर मस्ट बी अ डेंजरस थिंग. सो फर्स्ट ऑफ ऑल देर शुड बी अ डेंजरस थिंग अपॉन द लैंड. ऑलराइट, इट शुड नॉट बी समथिंग लाइक के कुछ भी नॉर्मल सी चीज़. इट शुड बी अ डेंजरस थिंग विच शुड बी ब्रॉट अपॉन द लैंड by the defendant or by the person jisko iske under liable mana jayega. And you know there should be a tendency ke agar wo dangerous thing us jagah se escape kar gayi so it is likely to cause a lot of damage to a lot of people. Second thing, escape. जब वो चीज़ आ गई है land पे, किसी ने रख लिया है. Second thing that is necessary to put any condition under Rylan's case is that that dangerous thing should escape from the premises. All right, it should not be like ke defendant ka itna land hai, usne itne land pe dangerous thing rakhi hai, wo itne land se yahan pe chali gayi, par wo abhi bhi hai to defendant ke land par hi na, to this will not be considered as an escape. Escape should be ke wo defendant ke land se escape hoke bahar plaintiff ke land pe chali gayi hai ya general public ke paas chali gayi hai ya usne जस्ट नेसेसरी थिंग इज कि जो डिफेंडेंट का जितना भी प्रिमाइस है उससे एस्केप कर दिया एंड इट इज़ नो मोर इन द हैंड्स ऑफ डिफेंडेंट. ऑलराइट, कि डिफेंडेंट अब उसमें कुछ नहीं कर सकता, इट हैज़ ऑलरेडी एस्केप फ्रॉम द प्रिमाइसेस. थर्ड थिंग विच इज़ वेरी नेसेसरी फॉर एनीथिंग टू फॉल अंडर राइलेंस रूल इज दैट नॉन नेचुरल यूज ऑफ लैंड. कि जिस लैंड पे वो डेंजरस थिंग रखी गई है इट शुड बी नॉन नेचुरल यूज ऑफ लैंड. For example, cylinder. If you consider cylinder, then LPG is in itself a very dangerous thing. But हर एक household में LPG का cylinder रखा ही जाता है. So you will not consider it as non-natural use of land. कि कल को घर में LPG का cylinder रखा है and by like somehow it got blast. ठीक है, कि उसकी gas leak हो गई और blast हो गया जिसकी वजह से side वाले neighbor के घर में भी काफ़ी कुछ damage हुआ. अब इस केस में आप डिफेंडेंट को लायबल नहीं मान सकते. व्हाई? बिकॉज इट इज़ नॉट अननेचुरल यूज ऑफ लैंड. उसने वही किया जो हर एक हाउस होल्ड करता है, हर कोई अपने घर पे गैस का सिलेंडर रखता ही है. इट इज़ अ वेरी नेचुरल यूज ऑफ योर लैंड और दैट पर्टिकुलर थिंग. बट इफ अगर डिफेंडेंट ने अपने पूरे लैंड पे कम से कम 100 सिलेंडर रखे हैं एलपीजी के, ऑलराइट, और उनमें से गैस लीक हो गई, उसमें आग लग गई है और उसकी वजह से कहीं पे यू नो ये ब्लास्ट हुआ है या आसपास के लोगों को नुकसान पहुंचा है, देन इन दिस केस ही विल बी हेल्ड लायबल अंडर स्ट्रिक्ट लायबिलिटी. बिकॉज अगर आप 100 सिलेंडर एक जगह पे रख रहे हो, दिस इज़ नॉट नेचुरल यूज ऑफ लैंड. दिस इज़ यू आर कीपिंग अ डेंजरस थिंग अपॉन योर लैंड एंड देन इट गॉट एस्केप्ड एंड इट इज़ अ नॉन नेचुरल यूज ऑफ लैंड. सो एनीथिंग लाइक के आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी की वायरिंग है या कुछ भी ऐसा है, उसकी वजह से शॉर्ट सर्किट हुआ, आग लग गई, आसपास वालों को नुकसान हुई,
this will not be held, that in that case the defendant will not be held liable in Rylands rule. Alright, so the three things which are necessary to apply Rylands rule is dangerous thing. First of all, there should be a dangerous thing, which is if it likely to escape from the land, then it may cause a lot of damage to other people. Second, that dangerous thing should escape from the defendant's premise or from the defendant's hands. Third is, there should be a non-natural use of land regarding that dangerous thing. Now let's talk about the exceptions to Rylands rule. So not in every situation aap har kisi ko Rylands rule mein dal denge. There are certain exceptions, or you can say there are certain defenses to Rylands rule ke kis kis mein ye jo strict liability hai agar ye apply ho bhi rahi hai to isme kya kya defenses jo hai wo basically jo defendant hai wo le sakta hai aur is liability se bach sakta hai. So first of all, plaintiff's own default. Agar isme plaintiff ki khud ki koi galti hai, then the defendant will not be held liable under the strict liability. For example, defendant ne apne land pe kuch bahut hi poisonous trees uga rakhe. Kal ko jo plaintiff ka for example horse hai, wo uske land se nikal ke defendant ke land pe pahunch gaya aur usne un patton ko kha liya. To isme plaintiff ki galti, isme defendant ki galti nahi hai, because isme escape nahi hai. ऑलराइट, जो हमारी दूसरी कंडीशन थी कि दैट डेंजरस थिंग शुड एस्केप, वो नहीं हुआ है. वो ट्रीज अभी के अभी भी डिफेंडेंट के लैंड पे ही है. इट इज़ जस्ट दैट प्लेंटिफ का घोड़ा अपने एरिया से निकल के डिफेंडेंट के लैंड पे आके उन पौधों को खा के मर गया. तो इसमें प्लेंटिफ का खुद का फॉल्ट है, इसमें डिफेंडेंट का कोई फॉल्ट नहीं है. सो ये एक्सक्यूज दे के डिफेंडेंट बच सकता है. सेकेंड इज एक्ट ऑफ गॉड और विस मेजर. सो अगर एक्ट ऑफ गॉड की वजह से कोई चीज़ हुई है, फॉर एग्जाम्पल अर्थक्वेक आया और उस चीज़ की वजह से वो रिजर्वॉयर टूट गया और पानी बह के माइंस में चला गया और माइंस में जो है बाढ़ आ गई, तो दिस इज़ अ एक्ट ऑफ गॉड. इसमें डिफेंडेंट की खुद की कोई गलती नहीं है, ठीक है. सो डिफेंडेंट विल नॉट बी हेल्ड लाइबल अंडर स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी. थर्ड इज एक्ट ऑफ थर्ड पार्टी स्ट्रेंजर. इफ दैट एस्केप इज थ्रू अ थर्ड पार्टी, कि अगर किसी थर्ड पार्टी की वजह से ये सब कुछ हुआ है, देन ऑल्सो द डिफेंडेंट विल नॉट बी हेल्ड लाइबल अंडर स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी. फिफ्थ इज कंसेंट ऑफ द प्लेंटिफ. सो इफ द प्लेंटिफ हिमसेल्फ हैज कंसेंटेड टू डू अ सर्टेन थिंग और टू कीप अ डेंजरस थिंग अपॉन द डिफेंडेंट्स लैंड, then also plaintiff cannot take this strict liability वाला clause. Like you know, एक person ने सोचा कि मैं यहाँ पर factory खोल देता हूँ. उसने अपने neighbors से सबसे पूछा कि I am opening this factory, do you have any problem with it? Plaintiffs ने बोला कि नहीं नहीं हमें कोई problem नहीं है. कल को उस factory में आग लग गई या उसमें blast हो गया, जिसकी वजह से plaintiffs को बहुत नुकसान हुआ, ठीक है. तो उसमें वो लोग आके ये नहीं बोल सकते इन्होंने तो फैक्ट्री खोल रखी थी रेजिडेंशियल एरिया में, इसकी वजह से हमें नुकसान हो गया, बिकॉज उन्होंने पहले पूछा था एंड ही टुक द कंसेंट ऑफ प्लेंटिफ्स, टू विच प्लेंटिफ्स एग्रीड. दे न्यू दैट देयर इज गोइंग टू बी अ डेंजरस थिंग अपॉन द लैंड ऑफ डिफेंडेंट एंड स्टिल दे एग्रीड टू डू इट. सो नाउ ही द डिफेंडेंट विल नॉट बी हेल्ड लाइबल अंडर स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी. ऑलराइट, नाउ द लास्ट एक्सेप्शन ऑफ द Rylands rule इज स्टैट्यूटरी अथॉरिटी. सो नो एक्शन विल लाई फॉर डूइंग दैट विच द लेजिस्लेचर हैज ऑथराइज इफ it were done without negligence, although it does occasion damage to anyone. तो अगर legislature ने कुछ authorize किया हुआ है, for example they have authorized a certain you know party कि आप ये factory यहाँ पर खोलो, government की खुद की factory है वहाँ पर and they have allowed it. If it were done without negligence, अगर वो किया जा रहा है without negligence, there should not be any negligence. अगर negligence होता है तब वो इस एक्सेप्शन के अंडर फॉल नहीं करेगा. देर शुड बी नो नेग्लिजेंस ऑन द पार्ट ऑफ दैट पार्टी. देन ऑल्सो यू नो इफ समथिंग हैपन्स, तो इस चीज़ से बचा जा सकता है, स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी से बचा जा सकता है. आई होप ऑल ऑफ द डिफेंसेज आर क्लियर टू यू. देर आर लाइक फाइव डिफेंसेज, विच इज प्लेंटिफ्स ओन फॉल्ट, एक्ट ऑफ गॉड, एक्ट ऑफ थर्ड पार्टी, कंसेंट ऑफ द प्लेंटिफ एंड स्टैट्यूटरी अथॉरिटी. Now let us see applicability of Rylands rule in India. So it is applicable in India with certain deviations. Since I told you that this particular law was not developed within India, it was taken from English common law. So India mein isko adopt kiya gaya hai with certain deviations, but
विद अ लिटिल यू नो इधर उधर की चीजें करके. द इंडियन केसेस इन विच दिस रूल वॉज फॉलोड इन इंडिया आर रामनाथ वर्सेस कालानाथ, एमपी इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड वर्सेस शैल कुमार, मद्रास रेलवे कॉरपोरेशन वर्सेस समिदार ऑफ कार्बेट नगरम. सो यू कैन जस्ट यू नो टेक द समरी ऑफ दीज थ्री पर्टिकुलर केसेस फ्रॉम इंटरनेट. बहुत सारे वेबसाइट पे इनकी समरी दी हुई है एंड दे आर प्रिटी यू नो इजी टू अंडरस्टैंड इफ यू हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रिक्ट लायबिलिटी. इवन दो अगर उसके बाद भी आपको ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, ये तीनों केसेस समझ नहीं आ रहे हैं, देन आई विल मेक अ सेपरेट वीडियो एंड एक्सप्लेन टू यू ईच एंड एवरी केस, ओके, विच इज लाइक यू नो इन विच द स्ट्रिक्ट लायबिलिटी इज अप्लाइड इन इंडिया. सो दिस वॉज ऑल अबाउट स्ट्रिक्ट लायबिलिटी. All right, in next lecture, we will understand what is absolute liability and then we will see what is the difference between absolute and strict liability. So, I'll see you all in the next video. Till then, take care and bye-bye.